2025 में दो बढ़िया मस्त वाले कीबोर्ड आए हैं जो कि बढ़िया वैल्यू फॉर मनी दे रहे हैं। डॉक्टर लक्सर का एक कीबोर्ड आया है डार्क फायर नाम से, उसको हमने रिव्यू कर दिया, लिंक आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। दूसरा जो सबसे बड़ा एक एक्साइटिंग कीबोर्ड हमने देखा है 2025 में या 2024 के एंड में लॉन्च होते हुए टू बी प्रिसाइज, वो है Amazon Basics Pro मैकेनिकल कीबोर्ड अंडर 1500 वाला वायर्ड वाला, जिसका भी वीडियो हमने बना दिया है, यहाँ पे लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। और आज बात करेंगे जो सबसे ज्यादा एक्साइटिंग कीबोर्ड है वायरलेस वर्जन वाला Amazon Basics Pro वायरलेस की बात करेंगे। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि इस मजेदार एपिसोड को शुरू करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे जोर से दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है दोस्तों जो हमें इस तरीके के न्यूट्रल अनबायस्ड रिव्यूज बनाते रहने के लिए ताकत देती है। और साथ ही दोस्तों इस चैनल को इसी तरीके से न्यूट्रल अनबायस्ड बनाए रखने में आप जो है दो तरीके से हमारी मदद कर सकते हो। पहला, अगर आप कोई प्रोडक्ट लेने के बारे में सोच रहे हो, हमारे इंस्टाग्राम हैंडल @techboxindia ऑफिशियल में आके उसके बारे में बताओ। हम अगर उस प्रोडक्ट का रिव्यू नहीं कर रखे होंगे तो उसे रिव्यू करने के एवज में आपको कुछ मॉनेटरी मदद मिलेगी और बदले में रिव्यू होने के बाद हम वो प्रोडक्ट आप तक पहुंचाएंगे विद अ सरप्राइज गिफ्ट। और दूसरा तरीका ये है इस चैनल को न्यूट्रल बनाए रखने का, हमारे इंस्टाग्राम हैंडल @techboxindia ऑफिशियल में हमेशा ही जो है सेल चलते रहता है। फ्लिपकार्ट, Amazon से कम प्राइस पे आपको अगर प्रोडक्ट लेना है, ब्रांड न्यू कंडीशन में लेना है, जितने मेरे पास प्रोडक्ट आते हैं रिव्यू होने के लिए वो सारी चीजें जो है आपको मिल जाएगा। वहाँ ईपो मेकर, ओला जैसे ब्रांडेड कीबोर्ड भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि अगर आप बाहर से ऑर्डर करते हो तो बहुत टाइम, कस्टम ड्यूटी और ऊपर से बहुत सारे पैसे भी खर्च होते हैं। वही सेम क्वालिटी विद 1 ईयर वारंटी के साथ आपको मेरे पास मिल जाएगा, क्योंकि रिव्यू यूनिट है, एक ही सिंगल पीस होता है। दैट्स बीइंग सेड, चलिए बात करते हैं आज Amazon Basics Pro वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड की बात TVH यानी टेकबॉक्स हिंदी के साथ। मेरे भाई लोग, ये है Amazon Basics का वायरलेस प्रो वाला मैकेनिकल कीबोर्ड जिसका आप सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। और पैकेजिंग जो है बिल्कुल डिप्टो सेम है आपके वायर्ड वाले मैकेनिकल कीबोर्ड का, जिसका थोड़े दिन पहले ही जो है हमने रिव्यू किया था। अभी यहाँ पर भी प्रोडक्ट पे ज्यादा एम्फेसिस किया गया है पैकेजिंग की तुलना में। Amazon Basics सामने और पीछे की तरफ थोड़े बहुत हाईलाइटेड फीचर्स। चलिए बॉक्स को खोलते हैं एंड हियर इट इज। देख सकते हो जैसी बॉक्स की पैकेजिंग है वैसा ही है कंटेंट जो है। यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास केबल आ गया है और केबल जो है टाइप A टू टाइप C वाला है और बढ़िया वॉल्क्रो टेप वगैरह के साथ आता है। यहाँ पर लेंथ की बात कर ले इसकी तो 1.7 मीटर का लेंथ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगला चीज जो है यहाँ पर हमें कीबोर्ड देखने को मिलता है, रखते हैं इसको साइड में और आते हैं इसके बाद यहाँ पर जो हमें यूजर मैनुअल मिल रहा है, ये आपका सिंपल सा है, पिक्टोरियल है सम सॉर्ट ऑफ। और यहाँ पर आपको मिलता है एक अलग से डोंगल, जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा, क्योंकि डोंगल का प्लेसमेंट की जगह हमेशा कीबोर्ड में होना चाहिए मेरे हिसाब से। इससे आपका डोंगल जो है वो घूमेगा नहीं। एंड हियर इट इज। पहली चीज जो मुझे सबसे बढ़िया लगी इस कीबोर्ड को हाथ में लेने साथ, वो है इसका वजन। बहुत तगड़ा वजन है, प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी हाथ में लेने के साथ तुरंत लगती है। 714 ग्राम इतने छोटे कीबोर्ड का, कितने छोटे कीबोर्ड का 65% लेआउट के ऊपर ये कीबोर्ड आता है। उसका अगर वजन इतना ज्यादा हो तो समझ लो बिल्ड पे अच्छा काम किया गया है। ANSI डिजाइन आपको देखने को मिलेगा और साथ ही हाई प्रोफाइल स्विचिंग सिस्टम के साथ आता है। कीकैप वगैरह आप देख सकते हो किस तरह ग्रेजुअली ये नीचे की तरफ आया हुआ है। पीछे की तरफ बात करें तो डबल इंक्लिनेशन क्लिप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है विद बढ़िया हिंजेस, और यहाँ पर आपको रबर ग्रिप्स वगैरह भी देखने को मिल जाता है। और 65% लेआउट के ऊपर अगर ये डबल हिंजेस आपको देखने को मिल रहा है, डबल इंक्लिनेशन क्लिप आपको देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर डिजाइन पे पुख्ता काम किया गया है और रबर ग्रिप्स भी आपको काफी बढ़िया मोटे वाले देखने को मिल जाते हैं। अगर इस तरफ की बात करें, अगेन यहाँ पे डिजाइन में क्यों पता नहीं लेफ्ट साइड पे जो है इन्होंने पोर्ट देने का, टाइप C लगाने का, आपका केबल लगाने का जो है जुगाड़ दिया है। ये दाईं तरफ होता तो ज्यादा बेहतर होता, क्योंकि मैक्सिमम मेरे भाई लोगों का जो सिस्टम होता है वो दाईं तरफ होता है। और ओवरऑल अगर इसके की कैप की तरफ भी देखोगे तो यहाँ पर आपको हल्का सा मैट फिनिश देखने को मिलेगा, विच इज अ वेरी गुड थिंग, क्योंकि ये जो है आपको स्क्रैच रेजिस्टेंट की कैप की याद दिलाता है। यहाँ पे आपको स्क्रैच रेजिस्टेंट मटेरियल दिया गया है, जो आप लंबी ड्यूरेशन में अगर इसको यूज करते हो तो यहाँ पर उसमें आपका फिंगरप्रिंट के साथ घिसते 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 जो पॉलिश आ जाता है वो चीज यहाँ पे नहीं आएगी। प्रिंट जो है ऐसा ही बना रहेगा। ओवरऑल ये है एक बर्ड्स आई आपको यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी के बारे में मैंने दिखा दिया, लेकिन रिव्यू हम ऐसा नहीं करते। रिव्यू करते हैं कुछ बेहतरीन बी रोल शॉट्स के साथ। अब शुरू।
अच्छा, आपने देख लिया बिल्ड क्वालिटी वगैरह कैसा है, वजन कितना बढ़िया देखने को मिल रहा है, ओवरऑल लेआउट कैसा है, तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसकी बिल्ड क्वालिटी में आप कोई नुक्स निकाल ही नहीं सकते। बात करेंगे अब सबसे बड़े यूएसपी की। देखो 2000 के अंदर बहुत कम कीबोर्ड है जिसके अंदर स्विच स्वैपिंग की फैसिलिटी होती है, वो भी हॉट स्वैप का इस कीबोर्ड में आपको मिलने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे की कैप से। देखो यहाँ पर आपको डबल इंजेक्शन मोल्डेड एबीएस प्लास्टिक का कंस्ट्रक्शन की कैप के ऊपर देखने को मिल जाता है और एमसीआर की कैप प्रोफाइल को फॉलो कर दिया गया है। की कैप्स जो है पास थ्रू लाइटिंग के साथ आता है और लाइट जो है छन छन के बाहर एकदम प्रोमिनेंट तरीके से आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर जो स्विच यूज किया गया है वो TXT का यूज किया गया है और पीसीबी बोर्ड जो है वो सपोर्ट करता है 3 पिन 5 पिन सारे तरीके के जो भी स्वैपिंग फैसिलिटी है, हॉट स्वैप फैसिलिटी है, वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और साथ ही अगर इन स्विचेस की बात करूं, देखो स्विच जो है बहुत ज्यादा जाना पहचाना नहीं है, नया स्विच है लेकिन अच्छा कर रहा है और तकरीबन ओटेमो जैसा ही आपको यहाँ पे रीडिंग्स भी मिल रही है। जैसे फॉर एग्जांपल एक्चुएशन फोर्स जो है वो 40G का आपको देखने को मिलेगा, ट्रैवल डिस्टेंस 2 mm का देखने को मिलेगा जो कि ओटेमो में भी आपको देखने को मिलता है। ओवरऑल इस कीबोर्ड में एक और सबसे बड़ा यूएसपी है इसके क्रेज बढ़ने का, वो है कि जिस प्राइस पॉइंट में आ रहा है ये कीबोर्ड उसके अंदर आपको स्पेस बार के नीचे फोम वगैरह ऐड करके दिया जा रहा है और साथ ही जितने स्टेबलाइजर आप पूरे कीबोर्ड में देख रहे हो सारे प्रील्यूड आपको देखने को मिल रहा है। तो ये जो चीज है, ये जो कॉम्बिनेशन है, बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी, बढ़िया स्विचेस, उसके साथ बढ़िया अकोस्टिक ट्रीटमेंट, ये इस प्राइस के अंदर आना 2025 में ही पॉसिबल है। 2024-23 में तो हम सोच भी नहीं सकते थे। अब 2025 में पता नहीं ये कंपटीशन हमें क्या क्या दिखाएगा, लेकिन हमारे जैसे लोगों के लिए ये बहुत अच्छी बात है। जितना कंपटीशन तेज होगा हमें उतना ही फायदा मिलेगा। बात करते हैं अगर फीचर्स की दोस्तों इस कीबोर्ड में, यहाँ पर आपको विंडोज लॉक बटन, एंटी घोस्टिंग का सपोर्ट, मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट और साथ ही एन की रोल ओवर का सपोर्ट पूरे कीबोर्ड में देखने को मिल जाता है। और साथ ही सबसे बड़ा फीचर जो है वायरलेस कनेक्टिविटी। देखो ब्लूटूथ के ऊपर 5.1 में कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलेगा, 2.4 गीगाहर्ट्ज के ऊपर देखने को मिलेगा और डिटैचेबल केबल जैसे कि आपने देख लिया है उसके ऊपर भी आपको यहाँ पे कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी। और लाइटिंग शाइटिंग में भी कोई कमी नहीं रखी गई है, प्रॉपर RGB कीबोर्ड है और यहाँ पर आपको 15 एनिमेशन जो है देखने को मिल जाता है जिसे आप ऑन बोर्ड चेंज कर पाओगे। फंक्शन प्लस पेज अप से जो है आप जो एनिमेशन है उन्हें टॉगल कर सकते हो। फंक्शन प्लस डिलीट से जो है आप सिंगल कलर में पूरे कीबोर्ड को जो है रंग पाओगे। ये जो नीड है और ये जो फंक्शनैलिटी है थोड़ा सा इससे ऊपर के प्राइस में हमें अमूमन 2023-24 में देखने को मिला था, अब जो है आपको इस प्राइस में भी देखने को मिलता है। फंक्शन प्लस इंसर्ट से जो है पूरा कीबोर्ड की लाइट्स जो है वो आप बंद कर सकते हो। एक ही बमर है इस कीबोर्ड के साथ, और वो बमर भी नहीं कहूंगा क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट पे ये कीबोर्ड आ रहा है उस प्राइस पॉइंट में हम एक्सपेक्ट भी नहीं करते, वो है सॉफ्टवेयर सपोर्ट। देखो सॉफ्टवेयर की ज्यादा जरूरत भी नहीं है, सारे फंक्शनैलिटी आपको दे दिया गया है। RGB लाइटिंग वगैरह को सारे कस्टमाइजेशन करने का तरीका वगैरह जो है सब ऑनबोर्ड कर दिया गया है, तो इसके पास बहुत ज्यादा नीड नहीं हो जाती है। कूलिंग रेट वगैरह आपको 1000 हर्ट्ज की देखने को मिल जाती है। सारी चीजें अपनी जगह पे सही है। बैटरी कैपेसिटी की बात करें अगर, तो ये जो कीबोर्ड है ये 3000 mAh बैटरी के साथ भी आता है, तो आपका कम से कम 7 दिन तो आराम से ये कीबोर्ड निकालने वाला है। तो इस तरीके से अगर देखें तो प्राइस टू वैल्यू के रेशियो के हिसाब से ये कीबोर्ड बेहतरीन पोजीशन पे बैठ रहा है और इसीलिए इस कीबोर्ड का इतना ज्यादा क्रेज है और इतना ज्यादा रिव्यू के लिए रिक्वेस्ट आ रहा था। वैसे अगर बात करें इसके प्राइस की, आज ऑन रिकॉर्डिंग डेट 2269 रुपीज ऑन Amazon हमें देखने को मिलता है। फ्लिपकार्ट में मिलेगा नहीं क्योंकि Amazon एक्सक्लूसिव कीबोर्ड है, Amazon बेसिक्स का कीबोर्ड है। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा, हमारी टीम की मेहनत आपको कैसी लगी, उनकी ईमानदारी आपको कैसे लगी, ये जरूर बताना नीचे कमेंट में और लाइक करना, क्योंकि मेरे जो टीम वाले हैं वो कमेंट सेक्शन पढ़ते हैं और उन्हें बड़ा अच्छा लगता है जब आप उनके बारे में कुछ लिखते हो, चाहे एडिटिंग चाहे वीडियोग्राफी के बारे में। और साथ ही दोस्तों अगर हमारे रिकमेंडेशन से आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हो, चाहे वो हेडफोन हो, गेम पैड हो, कीबोर्ड्स हो, माउस हो, आप जो है उसे अपने सेटअप में जोड़ो, एक बढ़िया सा पिक खींचो और मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल @techboxintheofficial में जरूर से भेज दो, क्योंकि हम उसे उठाकर लगाएंगे सीधे वोटिंग पे। वोटिंग होगी इंस्टा पे, वोटिंग होगी यूट्यूब पे। अगर आपके सेटअप के पिक को मिल जाता है सबसे ज्यादा मेरे भाई लोगों का प्यार, तो आपको मिल जाएगा हमारी तरफ से एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।